वालेकुम। ये देखें जी, नसीर साहब मटन का कीमा लेके आए हैं बिल्लों को खिलाने के लिए। मटन का कीमा खा रहे हैं जी। चिंटू उधर है और चिंटू के माता पिता इधर जनाब मटन कीमा खाते हुए। चिंटू का पिता, चिंटू की मामा। और स्पेशल इनकी खिदमत के लिए नसीर साहब को रखा गया है। नसीर साहब जी सर। चिंटू के वालिद साहब मोटे हैं, वालदा बीमार हैं, क्या चक्कर है? वो सर इंसल्ट ज़्यादा करते हैं। अच्छा ठीक है।